इकाई का जनशक्ति महान स्वाध्यू तो निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए जनशक्ति की चेतना द्वारा भारत में नव चेतना लाना चाहिए हम हे नवयुग के अग्र दूत निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए कवि ने जनशक्ति को संबोधित करते हुए क्या कहा है कवि ने जनशक्ति को जगाने का आह्वान किया है उन्होंने जनशक्ति को संबंधित करते हुए कहा है कि वह खुद जागृत हो जाए और दूसरों को भी जागरूक करे ताकि लोगों में चेतना पैदा की जा सके और पृथ्वी पर एक नए स्वर की रचना हो तथा लोग उसमें सुख शांति से रहे हम नव युग के अग्रदूत कैसे बन सकते हैं तो मार्च बीस में पूछाई गेलो विद्यार्थी मित्रों धोरण दस नरेक विषय मजा नीडियो लेक्चर जो પછી તમારે સરસ મજાનું અસાઈનમેન્ટની તૈયારી લેક્ચર પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો ઓપન કરશો એટલા પેજ ખુલ્યા તમારા પોતાના મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો પેડ કોર્સમાં तरण थी बार में बधा मेनू मा जाए जुदा जुदा मा तमारा जरूरी वीडियो तमे मेळवी शकशो हम लोगों के दिलों से असंतोष की भावना दूर करके उनमें संतोष के भाव पैदा करेंगे पृथ्वी पर हम लोगों को स्वर्ग जैसी सुविधा प्रदान करेंगे हम उन्नति के पथ पर आगे बढ़ते हुए लोगों का मार्गदर्शन करके नव युग के अग्रदूत बन सकते हैं महाजागरण गर्जन से किसकी प्राप्ति होगी कवि कहते हैं कि हमें इस धरती पर स्वर्ग की रचना करनी है इसलिए हमें महाजागरण का महान अभियान चलाना है इससे हम लोगों में लगातार चेतना लाकर किसानों मजदूरों को जागरूक करेंगे इस प्रकार महाजागरण गर्जन से देश में चेतना आएगी चार पांच वाक्य में लिखिए विद्यार्थी मित्रों कवि ने मजदूर एवं किसान को क्या प्रेरणा दी है किसान और मजदूर अपनी मेहनत से खेतों में अन्न उपजाते हैं और कल कारखानों में तरह तरह की वस्तुओं का निर्माण करते है जिससे जनता का काम चलता है कवि ने किसान और मजदूर के श्रम की वंदना कर उन्हें जागृत होने की प्रेरणा दी है हे जनशक्ति महान गीत के माध्यम से कवि ने जनमानस को क्या संदेश दिया है हे जनशक्ति महान गीत के माध्यम से कवि ने जनमानस को जागने और दूसरों के में जागरूकता पैदा करने का संदेश दिया है वे पृथ्वी पर ऐसी दुनिया का निर्माण करना चाहते हैं जिसमें लोग सुख सुविधा के साथ शांतिपूर्ण ढंग से रह सके वे लोगों में समानता की भावना का प्रसार करना चाहते हैं નિમ્ન લેખિત શબ્દો કે દોદો પર્યાય વાંચી શબ્દ લેખીમ અવિરત મેઘા બુદ્ધિ અભિમાન વિલતો વિજય ઉત્તર વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાના સ્વાધ્યુશન થયા તો આવી રીતે તમારા બોર્ડના પેપરના પણ સરસ મજાના બોર્ડ માટે પ્રેક્ટિસ માટે પેપરો જોતા હોય વિડીયો જોતા હોય તો બધું તમને મળી જશે तमारा दोस्तों ने जान करो चैनल मां चैनल सब्सक्राइब करो वीडियो लाइक करो ऐं सुधी राखी अस्तु जय हिंद जय भारत